हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। सर्दी का मौसम प्रारंभ हो चुका है और सर्दी खांसी जुकाम के पेशेंट दिखने लगे हैं, आने लगे हैं। तो एक आज हम किसी ऐसी मेडिसिन की बात करें जो होम्योपैथी मेडिसिन है, जो सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, जिसे आप अपने घर में रखें पूरे सर्दी के मौसम के लिए। तो आज हम जो बात कर रहे हैं SBL की एलियम सिपा 30 है। बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है, इसके यूजेस बहुत हैं। आपको पता ही है होम्योपैथी मेडिसिन साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, सेफ होती हैं। और ये सर्दी जुकाम से जो सिर दर्द हेडेक पैदा होता है उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है एलियम सिपा 30। नाक से पानी आना, यदि आपके ये सिम्टम्स हैं, बार बार छींक आती है, आपको सर्दी जुकाम कोल्ड हो चुका है, आपको नाक बंद हो चुकी है, नाक से पानी बह रहा है, तो एलियम सिपा बहुत ही कारगर मेडिसिन है। मार्केट से आप ग्लूबस लेके आ सकते हैं एलियम सिपा की बनी बनाई रेडीमेड। और आपके जो डॉक्टर ने आपको बताया है उसके अकॉर्डिंग आप इसको लीजिए। देखिएगा आपको सर्दी जुकाम कोल्ड, नाक बहना, छींक आना, सब में आपको राहत मिलेगी। यदि आपको ज़्यादा कोल्ड है तो इसको 3 टाइम भी ले सकते हैं, नहीं तो सुबह शाम भी ले सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। थैंक यू।